हेलो दोस्तों, मैं नीरज कुमार एजुकेशन विथ नीरज पे आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो चलिए आज संविधान का क्लास 4 करने जा रहे हैं, जो कि संविधान के प्रमुख संशोधन से संबंधित है। तो हम लोग आज हमारे संविधान में जो प्रमुख संशोधन हुआ उसके बारे में कुछ पढ़ेंगे। इस टॉपिक से बहुत सारे अलग अलग एग्ज़ाम में क्वेश्चन आते रहते हैं और इसमें बहुत सारे विद्यार्थी कंफ्यूज भी कर जाते हैं, इसलिए इसे हम लोग आज चार्ट के माध्यम से पढ़ेंगे। और हमने चार्ट बनाया है, जैसे संशोधन वर्ष इधर लिखा हुआ और इधर विशेषता लिखा हुआ है। तो संशोधन वर्ष केवं संशोधन था और किस वर्ष में संशोधन हुआ, एक तरफ वो लिखा हुआ है और दूसरी तरफ हमने विशेषता लिखी हुई है, जिससे कि पढ़ने में और समझने में हमें आसानी हो। ठीक, तो आइए सबसे पहले देखते हैं संविधान संशोधन। तो संविधान संशोधन क्या है? संविधान संशोधन अनुच्छेद 368 में है। अनुच्छेद 368 में यह कहाँ से लिया गया? दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है, जो कि संविधान की अनुसूचियाँ जो हमने पढ़ाया है पिछला क्लास में, उसमें इसका जिक्र हमने किया हुआ है। अनुच्छेद 368 दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। ठीक ना। आइए फिर तो संशोधन कहाँ से लिया गया? 368 दक्षिण अफ्रीका से लिया गया। ठीक, उसके बाद हम लोग देखते हैं ये चीज़ ना कि संशोधन हमारे संविधान में करना ज़रूरी क्यों है। क्योंकि देखिए समय में परिवर्तन होते रहता है। 1950 में जो समय था अभी वो समय नहीं है, तो समय में जब परिवर्तन होता है तो उसी हिसाब से कानून में भी परिवर्तन होना ज़रूरी है। इसलिए संविधान में संशोधन की व्यवस्था की गई 368 के तहत। ठीक ना। जैसे कि आप उदाहरण देख सकते हैं कि प्रथम संशोधन जो हुआ 1951 में हुआ। सबसे पहले हमारा संविधान 1950 में लागू हुआ था। हमारा संविधान 1950 में लागू हुआ और 1951 ठीक एक वर्ष बाद ही पहला संशोधन हुआ। प्रथम संशोधन कब हुआ? 1951 में, एक वर्ष बाद ही पहला संशोधन हुआ। उसमें क्या जोड़ा गया? 9वीं अनुसूची जोड़ी गई और भूमि सुधार संबंधी कानून लाया गया। ठीक ना। 9वीं अनुसूची जोड़ी गई और भूमि सुधार संबंधी कानून लाया गया। इसे याद रखने में परेशानी नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक ट्रिक यहाँ से हम लोग खोज लेते हैं कि 1950 में हमारा संविधान लागू हुआ था और 1951 में यह पहला संशोधन हुआ, जिसमें कि 9वीं अनुसूची जोड़ी गई और भूमि सुधार संबंधी कानून लाया गया। चलिए फिर अगला देखते हैं सातवां संशोधन 1956 में हुआ था। सातवां संशोधन कब हुआ था? 1956 में हुआ था। इसके तहत देखिए राज्य के वर्गों की समाप्ति किया गया। पहले राज्य वर्ग में था, जैसे A B C D क ख ग घ समूह में था। तो 1956 में ही राज्य पुनर्गठन आयोग का रिपोर्ट आया था, तो उसी के आधार पर राज्य के वर्गों की समाप्ति कर दी गई और उस समय फिर 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश का गठन किया गया। 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश का गठन किया गया। फिर अगला टॉपिक इसका देखते हैं, 2 या 2 से अधिक राज्यों के लिए एक हाईकोर्ट की व्यवस्था, HC की व्यवस्था। 2 या 2 से अधिक राज्यों के लिए एक हाईकोर्ट की व्यवस्था। उसके बाद इसके द्वारा भाषाई आधार पर राज्यों का गठन को संवैधानिक मान्यता दिया गया। भाषाई आधार पर संवैधानिक गठन को क्या दिया गया? संवैधानिक मान्यता दिया गया। भाषाई आधार पर राज्य का जो गठन होता है उसको संवैधानिक मान्यता दिया गया। किसमें? 7वां संशोधन 1956 में। उसके बाद एक व्यक्ति 2 राज्यों का राज्यपाल हो सकता है, अतिरिक्त प्रभार अभी देता है ना, वैसे ही। तो उसके बाद अगला फिर देखते हैं 31वां संशोधन 1973। 31वां संशोधन 1973। इसमें लोकसभा सीट 525 से बढ़ाकर 545 कर दी गई। 525 से बढ़ाकर 545 कर दी गई। पहले हमारी लोकसभा में सीट कितना था? 525 था। उसके बाद इसको 545 कर दी गई। केवां संशोधन में? 31वां संशोधन 1973। 31वां संशोधन 1973 में। ठीक, 31वां संशोधन 1973, ये याद रखिएगा। 525 से 545 कर दी गई। वर्तमान में भी हमारी लोकसभा में सीटों की संख्या कितना है? 545 है। 545 है, जिसमें कि 543 चुनाव द्वारा आते हैं और 2 एंग्लो इंडियन जो कि राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। 543 चुनाव द्वारा आते हैं और 2 एंग्लो इंडियन राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। ठीक है, 31वां संशोधन 1973। उसके बाद आइए देखते हैं 35वां संशोधन 1974।
35वां संशोधन 1974, इसके द्वारा सिक्किम को भारत का सहराज्य बनाया गया था। सिक्किम को भारत का सहराज्य बनाया गया था 35वां संशोधन 1974 में। इससे पहले यह क्या था? इससे पहले सिक्किम एक संरक्षित राज्य था, संरक्षित राज्य था। 35वां संशोधन 1974 में सिक्किम को भारत का सहराज्य बनाया गया। उसके बाद फिर अगला ही साल 1975 में 36वां संशोधन हुआ, जिसमें कि सिक्किम को 22वां राज्य का दर्जा दिया गया। 36वां संशोधन हुआ जिसमें सिक्किम को 22वां राज्य का दर्जा दिया गया। तो इसे याद रख सकते हैं, 35वां संशोधन में उसको सहराज्य बनाया गया, और सहराज्य से पहले यह क्या था? संरक्षित राज्य था। और 36वां में इसे सिक्किम को 22वां राज्य का दर्जा दिया गया। 74 में सहराज्य बनाया गया और 1975 में सिक्किम को 22वां राज्य का दर्जा दिया गया। ठीक है, सिक्किम को 22वां राज्य का दर्जा दिया गया। तो आइए फिर देखते हैं, इसको फिर मिटाते हैं हम लोग। कॉलम मिट गया, कॉलम फिर से बनाना होगा इसको। इसमें विशेषताएं यहाँ लिखना होगा, विशेषताएं। ठीक हो गया। आइए देखते हैं 42वां संशोधन, बहुत इम्पोर्टेंट है ये 42वां संशोधन 1976। ठीक, 42वां संशोधन 1976, इसको लघु संविधान भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? लघु संविधान, लघु संविधान, लघु संविधान। लघु संविधान इसको इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर इसको लाया गया था। किसके सिफारिश पर? स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर। उस समय इसमें 59 प्रावधान जोड़ा गया था। उस समय इसमें 59 प्रावधान जोड़ा गया था और इस तरह यह बहुत विस्तृत हो गया था, इसलिए इसे लघु संविधान भी कहते हैं। क्या कहते हैं? लघु संविधान भी कहते हैं। लिख देते हैं, स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर लाया गया था। स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर लाया गया था। इसमें 59 प्रावधान जोड़ा गया था। और इस तरह ये विस्तृत हो गया। इस तरह ये विस्तृत हो गया, इसलिए इसे लघु संविधान कहते हैं। इसलिए इसे लघु संविधान कहते हैं। लघु संविधान कहते हैं। ठीक, उसके बाद देखिए इसमें लघु संविधान कहते हैं, इसमें मूल कर्तव्य जोड़ा गया था। क्या जोड़ा गया था? मूल कर्तव्य जोड़ा गया था, जो कि 4 भाग 4 क और 51 क में है। ठीक, उसके बाद इसमें मूल कर्तव्य जोड़ा गया। इसको लघु, सबसे पहले देखिए इसे लघु संविधान कहते हैं। लघु संविधान क्यों कहते हैं? क्योंकि स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर लाया गया था। इसमें 59 प्रावधान जोड़ा गया था और इस तरह ये विस्तृत हो गया, इसलिए इसे लघु संविधान कहते हैं। इसके बाद इसमें मूल कर्तव्य जोड़ा गया था, भाग 4 क और 51 क में, एक अनुच्छेद 4 क और 51 क में इसे डाला गया। उसके बाद इसमें प्रस्तावना में
प्रस्तावना में 3 शब्द जोड़ा गया। प्रस्तावना में जोड़ा गया। 1 नंबर क्या जोड़ा गया? समाजवादी। दूसरा पंथ निरपेक्ष। और तीसरा अखंडता जोड़ा गया। प्रस्तावना में क्या जोड़ा गया? समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता जोड़ा गया। उसके बाद इसमें फिर अगला फिर इसमें जोड़ा गया था। सबसे पहले इस पर फिर से एक बार पढ़ लेते हैं। लघु संविधान इसको कहते हैं, ठीक। उसके बाद मूल कर्तव्य इसमें जोड़ा गया। प्रस्तावना को इसमें जोड़ा गया, जिसमें कि समाजवादी, पंथ निरपेक्षता और अखंडता है, ठीक ना। प्रस्तावना में जोड़ा गया समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, अखंडता। उसके बाद आइए देखते हैं राष्ट्रपति। राष्ट्रपति को सलाह मानने के लिए बाध्य किया गया। सलाह मानने के लिए बाध्य किया गया। राष्ट्रपति को सलाह मानने के लिए बाध्य किया गया। इस समय ऐसा था कि संविधान में हमारे पहले ऐसा व्यवस्था नहीं था कि राष्ट्रपति को बाध्य किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। तो यह जब संशोधन 42वां 1976 हुआ तो उस समय राष्ट्रपति को सलाह मानने के लिए बाध्य किया गया, ये जोड़ दिया गया। इसमें था कि कैबिनेट से यदि कोई भी प्रस्ताव राष्ट्रपति के पास जाता, तो उनको सिग्नेचर करना ही होगा, उनको वो पास करना ही होगा, ठीक। उसके बाद आइए देखते हैं फिर अगला इसमें लोकसभा है। लोकसभा का कार्यकाल, लोकसभा और विधानसभा, ठीक। विधानसभा का कार्यकाल 5 से 6 वर्ष कर दिया गया। 5 से 6 वर्ष कर दिया गया। लोकसभा विधानसभा का कार्यकाल 5 से 6 वर्ष कर दिया गया। इसमें देखिए एक बार लघु संविधान इसको कहते हैं। मूल कर्तव्य इसमें जोड़ा गया। प्रस्तावना में जोड़ा गया 3 शब्द, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। राष्ट्रपति को सलाह मानने के लिए बाध्य किया गया। लोकसभा विधानसभा का कार्यकाल 5 से 6 वर्ष कर दिया गया। उसके बाद देखिए फिर यहाँ संसद विधानमंडल में कोरम समाप्त किया गया। कोरम समाप्त किया गया। संसद विधानमंडल में कोरम समाप्त किया गया। उसके बाद अगला इसमें फिर है कि पीएम का सलाह जो है उस पर आपातकाल लागू किया जाएगा। पीएम के सलाह पे आपातकाल लागू किया जाएगा। आपातकाल लागू किया जाएगा।
लागू किया जाएगा। उस पीएम के सलाह पर आपातकाल लागू किया जाएगा। उसके बाद इसमें है आंतरिक अशांति के में आपातकाल लागू किया जाएगा। किया आपातकाल लागू किया जाएगा। उसके बाद इसमें है शिक्षा, वन्य जीव, को समवर्ती सूची में लाया गया। ठीक। उसके बाद इसको समवर्ती शिक्षा, वन्यजीव को समवर्ती सूची में लाया गया। संसद में सबसे पहले संसद विधानमंडल में कोरम समाप्त किया गया। पीएम के सलाह पर आपातकाल लागू होगा। उसके बाद आंतरिक अशांति में आपातकाल लागू किया जाएगा। आंतरिक अशांति में आपातकाल लागू किया जाएगा। फिर शिक्षा, वन्यजीव को समवर्ती सूची में लाया गया। ठीक ना। उसके बाद फिर हम लोग 44वां संशोधन की ओर बढ़ेंगे। फिर देखते हैं इसको 44वां संशोधन। चौवालीसवां संशोधन 1978। 44वां संशोधन 1978। तो इसमें सबसे पहले जो 42वां संविधान संशोधन हुआ था उसमें जो कुछ कमियां रह गई थी उसको दूर किया गया। इसमें जनता सरकार आया था। जनता सरकार 1976 में उस समय इंदिरा गांधी की सरकार थी। आपातकाल लागू हुआ था, याद रखिएगा आप लोग। तो 44वां संशोधन इसमें 42वें संविधान संशोधन की कमियों को दूर किया गया। कमियों को दूर किया गया। ठीक। उसके बाद देखिए इसमें 42वां संविधान संशोधन की कमियों को दूर किया गया। उसके बाद इसमें जैसे कि फिर संपत्ति के अधिकार को समाप्त कर दिया गया था। 44वां संविधान संशोधन में संपत्ति के अधिकार को समाप्त कर दिया गया। समाप्त कर दिया गया। संपत्ति के अधिकार को समाप्त कर दिया गया। लोकसभा और विधानसभा की जो कार्यकाल 5 से 6 वर्ष कर दिया गया था उसको फिर से पुनः 5 वर्ष कर दिया गया। लोकसभा विधानसभा का कार्यकाल पुनः 5 वर्ष कर दिया गया। 5 वर्ष कर दिया गया।
ठीक। लोकसभा विधानसभा का कार्यकाल पुनः 5 वर्ष कर दिया गया। तो कोरम व्यवस्था पूर्ववत लागू हुआ। कोरम व्यवस्था जैसे पहले था वैसे ही लागू किया इसमें। कोरम व्यवस्था पूर्ववत लागू किया गया, लागू किया गया। कोरम व्यवस्था पूर्ववत लागू किया गया। देखिए इसमें 42वां संविधान संशोधन की कमियों को दूर किया गया, संपत्ति के अधिकार को समाप्त किया गया, लोकसभा विधानसभा का कार्यकाल पुनः समाप्त कर दिया गया, कोरम व्यवस्था पूर्ववत लागू किया गया। उसके बाद इसमें आंतरिक अशांति की जगह आंतरिक अशांति की जगह आंतरिक अशांति की जगह सशस्त्र विद्रोह को सशस्त्र विद्रोह को शामिल किया गया, शामिल किया गया। उसके बाद पीएम का जो सलाह से राष्ट्रीय आपातकाल लागू होगा उसको मंत्रिमंडल की सलाह से किया गया। पीएम की सलाह से जो आपातकाल लागू होगा उसे पीएम की सलाह के बजाय मंत्रिमंडल के सलाह से लागू होगा। लागू होगा, ठीक ना। अनुच्छेद 20-21 को आपातकाल में निरस्त नहीं किया जा सकता, नहीं किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है। इसलिए इसे सबसे शक्तिशाली मूल अधिकार भी कहते हैं, ठीक ना। अनुच्छेद 20-21 को आपातकाल में भी निरस्त नहीं किया जा सकता, इसलिए इसे सबसे शक्तिशाली मूल अधिकार भी कहते हैं, ठीक। चलिए तो 44वां संविधान संशोधन के बारे में एक बार फिर से हम लोग रिकॉल कर लेते हैं। इसमें 42वां संविधान संशोधन की कमियों को दूर किया गया, संपत्ति के अधिकार को समाप्त किया गया, लोकसभा विधानसभा का कार्यकाल पुनः 5 वर्ष कर दिया गया, कोरम व्यवस्था को पूर्ववत लागू किया गया, आंतरिक अशांति की जगह सशस्त्र विद्रोह को जोड़ा गया, शामिल किया गया, पीएम की सलाह से के बजाय मंत्रिमंडल के सलाह से आपातकाल लागू होगा, मंत्रिमंडल के सलाह से आपातकाल यहाँ होगा, आपातकाल लागू होगा, ठीक। यहाँ देखिए आपातकाल, आपातकाल लागू होगा। उसके बाद अनुच्छेद 20-21 को आपातकाल में भी निरस्त नहीं किया जा सकता, इसलिए इसे सबसे शक्तिशाली मूल अधिकार भी कहते हैं। इसलिए इसे सबसे शक्तिशाली मूल अधिकार कहते हैं, किसको? 20-21 को, क्योंकि इसे आपातकाल में भी निरस्त नहीं किया जा सकता है। तो 44वां संविधान संशोधन हो गया। आज यही हम लोग समाप्त करते हैं। अगला संविधान संशोधन का पार्ट क्लास 5, अगला संशोधन जो है इसमें कुछ संशोधन प्रमुख रह गया है, जो कि अगला क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक ना। और फिर उसमें जो भी बाकी रह गया उसको हम लोग अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। और यदि आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें।
और बताएं कमेंट करके कि वीडियो कैसा लगा। ठीक है, धन्यवाद, थैंक यू। मिलते हैं अगले वीडियो में।